So you guys welcome back to another video of यथार्थ गेमिंग एंड व्लॉग्स। सो ऐसे बोलने में थोड़ा अजीब लग रहा है यथार्थ गेमिंग एंड व्लॉग्स, क्योंकि मैं यथार्थ गेमिंग ही बोलता था, तो यार अब थोड़ा अजीब तो लगना ही है। और गाइज आपको एक चीज़ बताऊं, हमारा पहला खुद का बनाया हुआ व्लॉग, मतलब मेरे मम्मी के फ़ोन से बनाया हुआ व्लॉग है ये। क्योंकि जो मैंने पहले व्लॉग डाला था वो 31 दिसंबर का था, डाला मैंने कल था। 31 दिसंबर का था, लेकिन डाला मैंने कल था। ठीक है ना गाइज, 31 दिसंबर की रात का था वो, मेरे फ़ोन से रिकॉर्ड किया हुआ। तो मेरा फ़ोन नहीं, लाली माँ मतलब मेरी जो दादी है उनका पुराना फ़ोन वो चालू हो गया तो मेरे को मिल गया। और उसके बाद एक और खुशखबरी, आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, जो कि ओ भाई, जो कि है न्यू वॉशिंग मशीन। ओ भाई ओपी ब्रो ये है, ठीक है, एकदम चुन्नू सी है ये। ठीक है गाइस, एकदम ये चुन्नू सी है। जो हमारी पहली वाली थी एकदम खाती पीती थी, लेकिन ये देखो गाइस चुन्नू सी वॉशिंग मशीन। फिर भी अच्छा है, ये जगह नहीं घेरती, लेकिन भाई वो तो अलग ही थी, उसकी तो याद ही आती रहती। देखो गाइस ये वो पुरानी वाली, ये वो पुरानी वाली गाइस, कितनी खाती पीती है साइड से कितनी मोटी है खाती पीती मोटी बहुत थी ये इस साइड से, यहाँ से बहुत मोटी थी, लेकिन ये ऐसे चुन्नू सी है ये तो इसके सामने तो। ओ भाई, तो भाई 2 मिनट का व्लॉग हो चुका है। ठीक है, अब मैं बोलूँ क्या, मेरे को समझ नहीं आ रहा। चलो छत पे चलते हैं, देखते हैं माहौल। और अभी तो जैसलमेर ऐसा हुआ है, ओ भाई अभी तो जैसलमेर ऐसा हुआ है जैसे कोई हिल स्टेशन हो गया हो। मतलब अभी तो धूप है, लेकिन भाई सुबह सुबह जब अगर मैं कभी व्लॉग बना पाए ना तो बनाऊँगा। एकदम हिल स्टेशन लगता है, एकदम धुंधला धुंधला, ऐसा लग रहा है मैं जैसलमेर नहीं सिक्किम आया हूँ ऐसा लगता है। और इसी के साथ हमारा पीछे ये, और यहाँ पे ओ भाई कहाँ गया, अबे कहाँ गया, अबे दिख ही नहीं रहा। ओ माँ, जूम भी नहीं कर सकता, पीछे है वो, चिल्ला है, दिखेगा नहीं आपको। या तो मैं कट कर देता हूँ व्लॉग, फिर अगर हो पाया तो मैं कैमरा उस साइड करके दिखाता हूँ आपको। सो गाइज़ कट तो कर दिया मैंने, लेकिन उस साइड नहीं हो पाया कैमरा। और अभी भाई मेरे घर के ऊपर से दो फाइटर जेट जा रहे हैं, उसकी वजह से आवाज़ नहीं आ रही होगी आपको। तो यार ये वाला मतलब अब व्लॉग्स छोटे ही बनेंगे यार, बाहर जाके मैं शूट कर नहीं सकता, मेरे पास गोप्रो है नहीं, कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ घर में और फ़ोन से करता हूँ यार। अभी यार पहली बार स्टार्ट किया, आगे देखते हैं, अगर थोड़ा सब्सक्राइबर्स मिले तो फिर गोप्रो भी लेंगे। नहीं गोप्रो नहीं लाना, जब बड़ा होऊंगा तब लाऊंगा, ठीक है ना। अभी तो मैं तो स्कूटी नहीं सीखा, गोप्रो क्या लाऊंगा, स्कूटी नहीं सीखा मैं तो भाई अभी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।